AC व्लॉग्स। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो मेरे व्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको हॉरर एक्सपीरियंस कराने जा रहा हूँ, वो भी 5D में। तो गाइस, आपने काफ़ी हॉरर मूवीज़ देखी होंगी, लेकिन आज मैं आपको वही हॉरर एक्सपीरियंस करवाना चाहता हूँ, वो भी 5D में। तो अगर आप अपने घर पर हो तो आसपास अगर आपके ईयरफोन्स या हेडफोन्स आपके पास है अच्छे वाले, तो उन्हें इसी वक्त लगा लीजिए, क्योंकि इस वीडियो को आगे देखना बिना ईयरफोन्स के मैं समझता हूँ कि कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो ईयरफोन्स जब तक आप नहीं लगाओगे तब तक आप कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं कर पाओगे। और अगर अभी आप घर से बाहर हो तो इस वीडियो को अभी ना देखें, जब घर पहुँचोगे तब ईयरफोन्स लगा कर देखना। तो गाइस, हॉरर एक्सपीरियंस करते हैं, वो भी 5D रेजोल्यूशन में। तो बने रहिए मेरे साथ। और हाँ, लाइक ज़रूर करना अगर आपको डर लगे। और चेतावनी देता हूँ, रात को लाइट बंद करके इसे बिल्कुल ना देखें, हार्ट अटैक आ सकता है। तो बकचोदी छोड़ते हैं और मुद्दे पर आते हैं। तो गाइस, बने रहिए और सुनिए। तो कैसा लगा दोस्तों, फटी कि नहीं? अगर हाँ तो लाइक मारिए, सब्सक्राइब मारिए, क्योंकि ऐसी बहुत सी वीडियोस जल्द ही आने वाली है, इसलिए लाइक करिए। मैं आपको मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो पे। टिल देन, पीस आउट।